फायर अलार्म कंट्रोल पैनल हनीवेल का है ये हमारा हनीवेल। इसको हम लॉगिन करेंगे पहले। बजर का अलार्म आ रहा है, हमने बंद किया। लर्न वन में हमारा ये टोटल हमारा कितना डिवाइस है कनेक्ट। ऑटो में हमने लर्निंग किया। टोटल हमारा डिवाइस है 121 और इसमें नंबरिंग होता है एड्रेस का। उनको भेज दो, जिनको पता ही नहीं है उनको भेज दे, कुछ मतलब नहीं। अभी जैसे रोहित हो गया, रोहित को बता दिया, रोहित कुछ भी ठीक ठाक रहेगा। कमिश्निंग लर्न 3 पासवर्ड बजर आ रहा है, बजर को हमने बंद किया। ये हमारा ऑटो लर्न के लिए है। लर्न पर हम क्लिक करेंगे, ये लर्न पे तो जितना हमारा डिवाइस रहेगा पूरा शो करेगा, कितना हमारा टोटल डिवाइस कनेक्ट है जोन में। और ये जोन डिवाइस ऑन बोर्ड ये एड्रेसेबल है हमारा। यहाँ से हम इनपुट डिवाइस को अपना एड्रेस दे सकते हैं, नाम जो नाम रहता है। तो अभी हमारा ये इनपुट डिवाइस है लूप 1। तो लूप 1 में हमारा कितना है, ऐसे है। ये एड्रेस दिया गया है। एड्रेस मतलब उस पर स्मोक डिटेक्टर पर हमारा एड्रेसेबल नंबर हम करते हैं, तो ये नंबर इस साइड है। जैसे ये L1D001 ये हमारा 1 नंबर है। L1D002 एड्रेस हमने दिया है ग्राउंड फ्लोर इंजीनियरिंग लैब। ऐसे ही सब हमारा एड्रेस है। अभी 24 में हमारा एड्रेस नंबर है ग्राउंड फ्लोर शिपिंग एरिया। इसके पहले वाले वीडियो में हमने बनाया था तो उसमें 25 का मिसिंग था डिवाइस। तो अभी हमने घर से कनेक्ट कर दिया स्मोक डिटेक्टर को और यहाँ पे एड्रेस उसका चला गया है। तो हमको नया एड्रेस डालना होता है, तो ऐसे ही अभी एड्रेस हमारा स्मोक डिटेक्टर में रहेगा तो यहाँ पे शो करेगा। जैसे L1D025 है 25, तो ये 25 हमारा नंबर हो गया स्मोक डिटेक्टर में, वहाँ पे हमारा एड्रेस हुआ है तो यहाँ पे शो हो रहा है। तो इसमें हमको एड्रेस डालने के लिए हम इस पर क्लिक करेंगे और ऐड लेबल करेंगे। अब हमको यहाँ पे ग्राउंड फ्लोर शिपिंग एरिया नाम डालना था। ग्राउंड फ्लोर शिपिंग एरिया सेव कर दिया। अभी हमारे यहाँ पे ग्राउंड फ्लोर शिपिंग एरिया हो गया सेव। यहाँ से हम निकलते समय सेव करके निकलेंगे, नहीं तो हम जो अभी एड्रेस डाले हैं वो सेव नहीं होएगा। यहाँ पे सेव कर देंगे तो सेव हो जाएगा।
अभी हमारा ये सेव हो गया। में ले लेंगे, हम रीसेट कर देंगे। बजर अलार्म आ रहा है, बंद करेंगे, रीसेट। हमको अभी चेक करना है कि हमारा ये हूटर काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, सेंसर काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। ये हमारा मैनुअल कॉल, ये मैनुअल कॉल पॉइंट है एमसीपी, इसको हम चेक करेंगे। अभी हमने इसको डाउन कर दिया ग्लास को, ये हूटर काम कर रहा है हमारा, और पैनल में शो करेगा जहाँ पे हमारा ये मैनुअल कॉल पॉइंट से हमने ग्लास डैमेज किया। मैनुअल कॉल पॉइंट अभी दिखा रहा है ग्राउंड फ्लोर एमसीपी रिसेप्शन एरिया। ये हमारा रिसेप्शन एरिया का एड्रेस डाला हुआ है, तो इस पर रिसेप्शन एरिया एड्रेस आ रहा है। इसको हमने बंद कर दिया यहाँ से। अब पैनल से हमको हूटर आवाज़ बंद करना है अलार्म का। साइलेंस क्लिक करेंगे। यूज़र 1, पासवर्ड है 1 2 3 4, इंटर, रीसेट। अभी हूटर हमारा बंद हो गया है। पैनल हमारा सेफ जोन में है। पैनल में ये हूटर में हमारा ये कंट्रोल मॉड्यूल लगता है। अभी हम चलते हैं, वो आपको दिखा देते हैं। यह है हमारा कंट्रोल मॉड्यूल, इसमें T7 और T6। यह रजिस्टर अपना लूपिंग आएगा और इसी से हूटर जाएगा। T7 T6 से लूपिंग है, रजिस्टर लगा है, और इसी से प्लस माइनस ये हूटर का गया है। इधर लिखा हुआ है प्लस और इधर है माइनस। प्लस माइनस से हूटर को चला गया, और ये अपना लूपिंग का है।